अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माजिद गिरा यूट्यूब चैनल। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स की नेक्स्ट वीडियो है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के मतलब गुफ्तगू करेंगे कि मोबाइल फ़ोन के अंदर कौन से स्पीकर होते हैं, कॉमनली उनके अंदर कौन से फॉल्ट होते हैं और किस तरह से इनको रिपेयर किया जाता है। यानी कि मैं एक मोबाइल फ़ोन शॉप के ऊपर एक जो बैठा होता है टेक्नीशियन, उसके अकॉर्डिंग बात करूँगा कि वो किस तरह से मोबाइल फ़ोन स्पीकर के जो प्रॉब्लम्स के बाद डेली बेसिस के ऊपर उसके पास आते हैं, उसको वो किस तरह से सॉल्व करता है। तो यहाँ पर किसी एक स्पेसिफिक जो है मॉडल को या किसी एक चीज़ को मैं नहीं डिस्कस करूँगा कभी फ़लाँ मॉडल का, मैं एक जनरल अंदाज से जो है आपको जो है मालूमात दूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं जो है टच फ़ोन की बात करूँगा, उसके बाद जो है फिर बटन वाले की मैं बात करूँगा। दोस्तों जो भी आमतौर पर हमारे पास स्मार्टफोन होते हैं ना, जैसे अगर आप देखें तो ये हमारे पास वीवो का या ये सैमसंग का है या एक और मॉडल है। अगर आप जितने भी मॉडल्स हैं उनको देखें ना, तो उनके अंदर आमतौर पर दो स्पीकर हमें मिलते हैं। आमतौर पर क्या हमें मिलते ही दो स्पीकर, एक तो नीचे वाले एरिया में ना यहाँ पर होता है लाउड स्पीकर, जिससे हम म्यूज़िक वगैरह सुनते हैं, या लाउडर आवाज़ वो देता है। और दूसरा होता है यहाँ पर ऊपर वाले एरिया में एक छोटा स्पीकर होता है, जिससे हम कॉल अपनी प्राइवेसी से लोगों को सुनाए बगैर जो है वो सुनते हैं। तो ये दो स्पीकर ही मोबाइल फ़ोन के अंदर होते हैं। तो आमतौर पर इन दोनों के अंदर ही फॉल्ट जो है वो आ जाता है और हमें जो है कस्टमर आकर बताते हैं कि हमें इसकी जो बेल नहीं बज रही है। बाज़ कहते हैं कि जब मैं लाउड स्पीकर ऑन करता हूँ तब मैं कॉल सुन सकता हूँ, वैसे मैं जो कॉल है नहीं सुन सकता इस स्पीकर से। तो उसका सबसे पहले जो है आपने ये करना होता है कि कॉल करके ना, जो भी कोई हेल्पलाइन है किसी और नंबर के ऊपर कॉल करके आपने दोनों स्पीकर चेक करने होते हैं। कॉमनली मैं आपको स्पीकर टेस्टिंग का बता रहा हूँ कि आपने बस ये नहीं कि ग्राहक ने कह दिया नहीं जी इसका स्पीकर नहीं चल रहा, चलो जी खोलो इन्हें, ऐसे नहीं होगा। आप सबसे पहले उसको खुद चेक करेंगे, क्योंकि ऐसा ना हो कि मोबाइल फ़ोन के फंक्शंस के अंदर से कहीं पर साइलेंट लगा हुआ हो या उसका वॉल्यूम बहुत कम हो या कोई और मसला हो और आप जल्दी से स्पीकर चेंज कर दें, बाद में फॉल्ट जो है वो जूं का तूं मौजूद हो। तो इसलिए आपने जो है इस बात को इंश्योर करना है कि यहाँ से आवाज़ को बुलंद कीजिए। आप जो उसकी हेल्पलाइन है, मिसाल के तौर पर अगर कोई जैज़ का यूज़र है, पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, तो 123 पर कॉल करके देखेगा क्या कंप्यूटर बोलता है। अब कंप्यूटर भी एक दफ़ा नहीं बोला तो अब ये नहीं कि कन्फर्म है जी आवाज़ नहीं आ रही, 2-3 दफ़ा आप हेल्पलाइन पर डालकर 123 में लाकर कंप्यूटर आगे से देखेंगे कि आपको आवाज़ देता है, और यहाँ से वॉल्यूम को फुल करेंगे। फिर लाउड स्पीकर भी ऑन करके देखेंगे, तो बाज़ का फिर लाउड स्पीकर ऑन करने पर आवाज़ आ जाती है, वैसे नॉर्मली आवाज़ नहीं आती। तो हमें आइडिया हो जाता है कि ऊपर वाले स्पीकर जो है नहीं चल रहा। बाज़ का ऊपर वाले स्पीकर ऑन होता है, जब हम लाउड स्पीकर छोड़ते हैं तो ये वाला नहीं चलता, तो उससे भी हमें जो है पता चल जाता है कि ये वाला स्पीकर उसमें से दोनों में से ख़राब है। तो दोस्तों पहले तो यही चाह रहा था कि यहाँ पर बड़ा स्पीकर होता था, यहाँ पर जो है वो छोटा स्पीकर होता था, लेकिन फिर कंपनियों ने देखा कि यार ऐसे है कि हम यहाँ पर जो है एक बड़ा स्पीकर लगा देते हैं, यहाँ पर भी एक स्पीकर लगा देते हैं, जबकि ये ऊपर वाला स्पीकर जो कॉल के अलावा तो किसी काम आता ही नहीं ना, या व्हाट्सएप के हम वॉइस मैसेज सुन सकते हैं और तो किसी काम नहीं आता ये ऊपर वाला स्पीकर। तो जबकि हमें मोबाइल फ़ोन के अंदर जो स्टीरियो साउंड सिस्टम है दो स्पीकर्स वाला, वो बहुत अच्छा एहसास देता है। तो अब कंपनियों ने ऐसे किया कि यहाँ भी बड़ा स्पीकर रख दिया और यहाँ पर भी बड़ा स्पीकर रख दिया है। जैसे कि ये मेरे पास एक सैमसंग का A55 मॉडल है, तो इसके अंदर दोनों ही बड़े स्पीकर हैं, ये भी बड़ा ये भी बड़ा। बहरहाल वो बड़ा डालें छोटा डालें, उसको जो प्रॉब्लम को सॉल्व करना हो, जब उसको रिपेयर करना हो, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सा बड़ा है या छोटा है। तो दोस्तों जितने भी स्मार्टफोन हैं उनके अंदर तो दो स्पीकर हमें ज़रूर ही मिलते हैं तमाम एंड्रॉयड फ़ोन्स के अंदर, या और भी किसी कंपनी का हो तो उसके अंदर दो ही होते हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं फ़ीचर फ़ोन की, यानी कि बटनों वाले फ़ोन की। तो ये मेरे पास एक बटनों वाला फ़ोन है, तो इसका पीछे अगर आप देखें तो ये इसका लाउड स्पीकर है, और आगे से अगर आप देखें तो यहाँ से जिसका छोटा स्पीकर है, बट मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ। ये खोल दिया मैंने, ये देखिए ये वो सुराख है जिससे इसकी आवाज़ आती है, कौन सी जो कान के अंदर हमने जानी होती है छोटे स्पीकर की आवाज़। तो अगर मैं इसको जो है यहाँ से LCD को पीछे करके आपको दिखाऊं ना, इसको खोल कर, ये देखिए
इसके अंदर सिर्फ एक ही स्पीकर है, यही स्पीकर है। इसी की आवाज़ जो है यहाँ से लाउड स्पीकर की सूरत में यूँ बाहर जाती है और इसी की आवाज़ जो है यहाँ से एयर स्पीकर के थ्रू हम सुनते हैं। अब कंपनियों ने किया ये है कि उन्होंने ना बजाय इसके कि वो 2 स्पीकर दें तो उन्होंने एक ही स्पीकर दे दिया। इसी स्पीकर की जो आवाज़ की फ्रीक्वेंसी है उसको इन्वर्स कर देते हैं, तो उससे आवाज़ इस छोटे वाले स्पीकर में आनी शुरू हो जाती है और नॉर्मली आवाज़ जो है इस बड़े स्पीकर में आती है। तो अब ये जो हमारे फीचर फ़ोन है बटनों वाले हैं उनके अंदर एक ही स्पीकर होता है, उनके अंदर 2 नहीं होते। जबकि इससे पहले जो कुछ साल पहले 2-4 साल पहले आ रहे थे ना ये फ़ीचर फ़ोन, उनके अंदर भी 2 स्पीकर होते थे। बट अब जो है ये फ़ीचर फ़ोन है इनके अंदर एक ही स्पीकर होता है। तो ये अच्छी बात है, जितने स्पीकर कम होंगे उतने ज़्यादा उनके ख़राब होने का चांस भी कम होगा। तो फिर ज़ाहिर है कि जब ख़राब नहीं होंगे तो फिर कंपनियों की अच्छी रेपुटेशन मिलेगी। तो अब मैं स्पीकर के आपको बता देता हूँ कि क्या क्या साइज़ होते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास स्पीकर है और ये मेरे पास एयर पीस है। ये देखिए, ये काफ़ी बड़ा स्पीकर है, मुख्तलिफ साइज़ हैं। ये छोटे वाला, इसका एक डिफरेंट साइज़ है, इसका एक अगर आप देखें तो डिफरेंट साइज़ है, इसका डिफरेंट साइज़ है। बहुत सारे साइज़ हैं इसके अंदर। अगर आप देखें ना तो स्पीकर के अंदर बहुत सारे साइज़ हैं, जैसा किसी कंपनी ने रख दी जगह उसके अकॉर्डिंग ही होगा। अब यहाँ पर मैं आपको और दिखाता हूँ दोस्तों। अगर आप एयर पीस में देखें तो ये काफ़ी छोटा एयर पीस है। ये अगर आप देखें तो उससे कुछ छोटा साइज़ है ना, ये बड़ा है, ये उससे छोटा है। तो ये वाला अगर आप देखें तो ये उससे भी छोटा है। और ये वाला अगर आप देखें, मैं आपको यहाँ से खोल कर दिखाता हूँ तो ये देखिए कितना छोटा स्पीकर है। ये देखिए नाखून के अकॉर्डिंग। तो ये मुख्तलिफ साइज़ है, कंपनियों ने अपनी अपनी जगह रखी हुई है, जैसी जगह हो उसमें वैसा ही स्पीकर जो है वो आएगा। तो दोस्तों आइए अब हम मोबाइल फ़ोन के जो स्पीकर सेक्शन है इसका कॉमन सैक डायग्राम जो है सीखते हैं, जो कि सब मोबाइल फ़ोन्स के ऊपर अप्लाई होता है। मोबाइल फ़ोन के स्पीकर सेक्शन का डायग्राम कुछ इस तरह से होता है कि सबसे पहले स्पीकर होता है, उससे 2 तारें निकलती हैं जो कि कनेक्टर को पार करके मेन पीसीबी पर मौजूद आईसी के अंदर जाती हैं, जिसे साउंड आईसी कहते हैं। साउंड आईसी को चलने के लिए 2 तरह के कनेक्शंस चाहिए, वीपीएच यानी चलने के लिए डीसी वोल्टेज और साउंड डेटा। वीपीएच पावर उसे पावर आईसी फराहम करता है और साउंड डेटा उसे सीपीयू फराहम करता है। तो दोस्तों आइए अब हम मोबाइल फ़ोन के कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स और उनके मुमकिन सॉल्यूशंस को देखते हैं। सबसे पहले जो हमें मसला मोस्ट कॉमनली गाहक आकर बताते हैं वो ये होता है कि इसकी आवाज़ बहुत कम है। बाज़ का तो वो एयर स्पीकर का बता रहे होते हैं, बाज़ का तो लाउड स्पीकर का बता रहे होते हैं कि पहले तो इसकी आवाज़ बहुत अच्छी थी, अब जो है इसकी आवाज़ कम है। तो उसकी मोस्ट कॉमन वजह ये होती है कि ये जो स्पीकर है इसके आगे ऊपर के नेट होता है, यहाँ पर भी एक नेट होता है, एक जाली होती है, तो वो डस्ट कचरे से ब्लॉक हो जाती है, जिसकी वजह से आवाज़ जो है वो कम हो जाती है, बहुत बल्कि कम हो जाती है। वो जाली ज़रूरी भी होती है, वो इसलिए कि अंदर उसकी जो मैग्नेट होता है वो फिर इर्द गिर्द के माहौल से जो मैग्नेटिक मटेरियल है जैसा कि लोह चून है उसको वो अट्रैक्ट कर लेता है, तो फिर उसको बचाने के लिए वो जाली जो रिकमेंड होती है। तो उस प्रॉब्लम को हल करने के लिए आपने जो है नीडल लेनी है इंजेक्शन की। तो आपने मोटी वाली नहीं लेनी, आपने जो छोटी गेज की हो, छोटी गेज कौन सी होती है, कोई 22, 24 या 26, ये गेज छोटी होती है, इनकी आपने एक नीडल लेनी है, बिल्कुल सही न्यू लेनी, इस्तेमाल शुदा पेशेंट की नहीं लेनी। और फिर ये जो स्पीकर है यहाँ पर आपने अंदर इसको डालना है और जब आपने देखना है कि जब ये नेट से टकरा जाए तो आपने उस नेट के अंदर छोटा सा सुराख कर देना है, 1 या 2, ठीक है। फिर नेक्स्ट सुराख के अंदर उसके अंदर भी आपने 1-2 सुराख कर देने, तमाम के अंदर आपने जो 1-2 सुराख जो है कर देने हैं और इसके इर्द गिर्द जो बाहर कचरा वगैरह उसको भी आपने बाहर निकाल देना है। यूँ ही जो ऊपर वाली जाली है यहाँ पर भी मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो जाती है, तो वही नीडल आप इसके अंदर जो इंडिविजुअली सुराख नज़र आएंगे उनके अंदर आप डालकर इसको थोड़ा सा घुमाएंगे तो सुराख जो खुल जाएंगे, तो आवाज़ जो है हमारी बहुत अच्छी मौके पर ही 1 मिनट के अंदर ज़बरदस्त हो जाएगी। ये एक टेक्निकल एक कॉमन सी चीज़ मैंने आपको बताई। अगर अंदर हार्डवेयर फॉल्ट है तो उसकी मैं बात नहीं कर रहा। उसके बाद दोस्तों दूसरा जो फॉल्ट हमें अक्सर गाहक आकर बताता है वो तो बहुत कॉमन चीज़ है, उसका तो हमें मोबाइल फ़ोन खोलना पड़ेगा। कह लें कि इस वीडियो की जान है वो जो मैं आपको टॉपिक डिस्कस करने लगा हूँ वो ये है कि आवाज़ आती ही नहीं।
ठीक है जी। उसके लिए मेरे पास एक फाल्टेड फ़ोन भी आया है, वो मैंने आप लोगों के लिए संभाल के रखा हुआ है कि इसको हम सेट करते हैं। तो ऐसी सूरत में आपने सबसे पहले तो वही जो मैंने आपको बताया था कॉल मिलाकर जो है देखना है, बट यहाँ पर मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाऊँगा। ये देखें वीडियो प्ले हो रही है बट किसी तरह की आवाज़ नहीं है। यहाँ से आपने आवाज़ जो है फुल करके देखनी। ये देखें 100% यहाँ लिखा हुआ वॉल्यूम, बट किसी तरह की आवाज़ नहीं है। अब इस तरह का प्रॉब्लम जब आ जाए तो आपने इसका क्या सलूशन निकालना है। सबसे पहले तो हमने ज़ाहिर है कि उस मोबाइल फ़ोन को खोलना होगा। याद रखिए कि जब भी स्पीकर का फॉल्ट आता है हमने तो उसका जो शुरुआत है वो हमने स्पीकर से करनी होती है। सबसे पहले हम स्पीकर को चेक करेंगे, उसके बाद फिर किसी और चीज़ की तरफ जाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बता देता हूँ पहले यहाँ पर रुक के कि इसका क्या तरीक़ाकार है। इसका तरीक़ाकार ये है कि दोस्तों सबसे पहले अगर स्पीकर का इशू है तो स्पीकर को चेक करना है। उसके बाद स्पीकर से आईसी तक के जो कनेक्शंस हैं उनको चेक करना है। उसके बाद उसके ऊपर जो रजिस्टर लगे हुए होते हैं, रजिस्टर आमतौर पर 2 होते हैं स्पीकर से आईसी तक के रास्ते में, उनको चेक करना है। अब उसके बाद जो है फिर आईसी के पीछे वाले रास्तों को 2 रास्ते होते हैं। एक तो होता है वीपीएच बड़ा ही कॉमन लफ्ज़ है मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के अंदर। वीपीएच अक्सर वो बात करते ही रहते हैं हम लोग। तो वीपीएच का मतलब है कि उस आईसी को चलने के लिए मतलूबा डीसी वोल्टेज, जितनी वोल्टेज पर चलता है वो डीसी वोल्टेज। तो ये आमतौर पर जो है उसकी पावर आईसी से आ रही होती है। इसको वो देखने के वीपीएच उसको मिल रहा है कि नहीं। वो आमतौर पर उस आईसी के पास कैपेसिटर होता है, कैपेसिटर के ऊपर ही वीपीएच आता है, फिर वो इंटर होता है आईसी के अंदर, वहाँ वीपीएच चेक करना। और उसके बाद जो है हमने जो चौथे नंबर पर है वो चेक करना है हमने कि क्या आईसी से सीपीयू तक के रास्ते ठीक हैं, और लास्ट में हमने आईसी चेंज करना है। बस यही स्टेप है, कोई भी मोबाइल आ जाए यही स्टेप फॉलो होंगे। तो अब सबसे पहले हमने यहाँ पर स्पीकर चेक करना है। जैसा कि दोस्तों अगर आप देखें ना तो यहाँ से वॉइस बाहर आता है, साउंड बाहर आता है। तो ये जो स्पीकर है इसके अंदर एक बॉक्स के अंदर बंद किया हुआ है। बॉक्स के अंदर बंद करने का मतलब ये है, मतलब उसका फ़ायदा ये है कि अच्छी आवाज़ पैदा हो और आवाज़ के अंदर बेस हो और आवाज़ लाउडर हो। तो अगर वो कॉमनली अगर वैसे ही स्पीकर वहाँ पर रख दें तो उससे आवाज़ जो है उतनी ज़्यादा बेस बनती नहीं। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि जैसा आप स्पीकर निकालें ना वैसा ही आप स्पीकर लगाया करें उस जगह के ऊपर। ये नहीं कि उससे छोटा सा लगा दिया, भाई खैर है छोटा तो जगह के ऊपर आ जाएगा, या उससे बड़ा जो है काट के आप जला कर अपने सोल्डरिंग आयरन से लगाएं तो उससे आवाज़ जो है बिल्कुल ही कम हो जाता है और वो फड़ की आवाज़ आती है और कस्टमर एतराज़ भी करता है। और उसके अलावा स्पीकर जब आप न्यू लगाएं ना तो फिर इस तरह के ये जो ट्यूब होती है एडहेसिव ग्लू होता है इससे लगाया करें ताकि वो अच्छी बेस बने। तो अब इसको तो खोलने की ज़रूरत नहीं, अगर खोलना पड़े ना इसको मैं आपको बता देता हूँ वैसे कि इसके अंदर स्पीकर है वही कॉमन स्पीकर जो आम होता है। तो यहाँ से इसको जो है वो काटना पड़ेगा, अलहदा करना पड़ेगा, तो फिर अंदर से स्पीकर होगा। बट यहाँ पर अगर आप देखें ना तो ये 2 पॉइंट है स्पीकर के, यहीं पर हम स्पीकर को चेक कर सकते हैं आया कि स्पीकर ठीक है या नहीं। तो उसके लिए मेरे पास मल्टीमीटर है, इसको मैं डायोड मोड में करता हूँ। अब इसको हमने अपने पास रख लेना है और इसके ये जो दोनों पॉइंट हैं इसको इन स्पीकर्स के दोनों पॉइंट के ऊपर सबसे पहले स्पीकर की कंफर्मेशन करनी है। और मैं आपको बता दूँ कि ये जो सही हो ना स्पीकर उसकी रेजिस्टेंस 7 से 12-13 के दरमियान निकलती है, 7 से 12-13 के दरमियान। एक यहाँ पर रख दिया, दूसरा यहाँ पर रख दिया, तो देखिए 7.4 इसकी रेजिस्टेंस निकली है और ये बीप जो है वो कर रही है। जब दोनों आपस में मिलें तो देखिए रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट 0 होती है। जब यहाँ पर कनेक्ट होता है तो रेजिस्टेंस शो होती है और बीप आता है। अब ये आपने कंफर्म कर लिया कि ये चल रहा है, बट एक आपने और प्रैक्टिकल करना है कि आपने अपनी जो पावर सप्लाई है उसको 2.5 वोल्ट के ऊपर सेट करके और जो ये जो एम्पेयर होते हैं ये 0.4 मिली एम्पेयर आपने कर लेने हैं। इसकी ये जो दोनों प्रोब्स हैं अपने मल्टीमीटर की प्रोब्स के साथ लगा देनी है। मल्टीमीटर को मैं डीसी रेंज में कर लेता हूँ। ये देखिए ये नेगेटिव प्रोब है तो इसके साथ मैंने नेगेटिव लगा दिया, और ये जो दूसरा मेरे पास पॉजिटिव है तो इसके साथ मैंने पॉजिटिव लगा दिया। ठीक है जी। अब मैंने करना ये क्या है कि ये देख, अब ये देखें ये प्रोब इसके साथ लग गई। अब एक मैंने स्पीकर के एक पॉइंट के ऊपर रख देनी और दूसरी को बार बार टच करना है।
तो इससे कड़ कड़ की आवाज़ पैदा हो रही है, जिसका मतलब है कि स्पीकर अब 100% कन्फर्म हो गया कि ठीक है, इसको अब साइड पर रख दें। अब बारी आ जाएगी हमारे मोबाइल फ़ोन की। तो मोबाइल फ़ोन को आपने जो है पावर ऑफ कर लेना है, ऑन रखने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद फिर आपने अपने मल्टीमीटर को दोबारा डायोड मोड में लेकर आना है। स्पीकर कन्फर्म हो चुका है। अब जो है सबसे पहले आपने इसकी GR लेनी होती है। GR जो है ये टर्म बहुत कॉमन है मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के अंदर। जैसे VPH बड़ी कॉमन टर्म है, वैसे ही GR ये मेरा ख्याल है कि मैकेनिक हज़रात ने ये लफ्ज़ की जो है वो भाग दौड़ डाली थी और अब ये बड़ा ही कॉमन आ रहा है। और GR का मतलब होता है ग्राउंड रीडिंग या ग्राउंड वैल्यू, जो भी आप कह लें। तो इसका कंसेप्ट ये है कि जब दोनों प्रोब्स आपस में मिलती हैं तो ये देखिए कि मल्टीमीटर एक बीप देता है। अब हमने करना ये होता है कि ये इसका प्रोब है ना, इसको कहीं पर भी आपने ग्राउंड कर देना। ये देखें, मैं इसके ऊपर ही रख लेता हूँ। ये जो अगर आप जगह देखें ना ये वाली, तो ये ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है। बहुत बोर्ड के ऊपर बहुत सारी जगहों के ऊपर आपको ग्राउंड मिलता है। ग्राउंड के ऊपर आपने जो है हमने पॉजिटिव वायर को ग्राउंड के ऊपर रख दिया, यहाँ पर रख दें, यहाँ पर रख दें, यहाँ पर रख दें, एक ही बात है। तो अब ये जो आपके पास नेगेटिव वायर है, इसको आपने स्पीकर के एक पॉइंट के ऊपर रखना है। तो ये देखिए एक जो है वैल्यू है वो आ चुकी है। अब दूसरे पॉइंट के ऊपर रखिए तो यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं, यहाँ पर वैल्यू आई है। तो ये आप दोनों पॉइंट देख रहे हैं कि एक पॉइंट के ऊपर कुछ ना कुछ वैल्यू स्क्रीन के ऊपर आ जाती है, दूसरे पॉइंट के ऊपर नहीं आती। तो अब यहाँ पर हमें पता चल गया कि यार जिस पॉइंट के ऊपर वैल्यू आ रही है ना इसके ऊपर, तो इसका कोई फॉल्ट नहीं है, इसका कोई मसला नहीं है। तो जिसके ऊपर वैल्यू जो है वो बिल्कुल भी नहीं आ रही, उसका प्रॉब्लम है। तो अब इसका मतलब GR होती क्या है? GR ये होती है कि ये देखिए पॉजिटिव करंट यहाँ से गया इस मोबाइल फ़ोन के पूरे बोर्ड के अंदर। अब ये गुजरता हुआ किसी न किसी रास्ते से इस पॉइंट तक पहुँच गया, बहुत कम बट पहुँच गया है, ठीक है। इसका मतलब है कि ये जो पॉइंट है ये बोर्ड से किसी न किसी सूरत में कनेक्टेड ज़रूर है। दूसरे के ऊपर लगाते हो तो कोई वैल्यू नहीं आती। इसका मतलब है कि यहाँ से जो करंट पॉजिटिव इस बोर्ड के अंदर गया था, वापस घूमकर इस पॉइंट तक जो है वो नहीं पहुँचा, इस पॉइंट तक नहीं पहुंचा। मतलब कि ये पॉइंट और ये पॉइंट इनका कहीं पर कोई रास्ता आपस में नहीं है। तो अब हमने देखना है कि ये एक्चुअली ये पॉइंट कहाँ गया है बोर्ड के अंदर, किधर ये जाता है, इसका पीछा करते हैं। तो उसके लिए हमें स्कीमेटिक डायग्राम की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों जैसा कि अगर आप देखें तो ये स्कीमेटिक डायग्राम है, यहाँ पर लिखा है बोर्नियो स्कीमेटिक एंड हार्डवेयर सोल्यूशन। तो ये सॉफ्टवेयर के बारे में मुकम्मल वीडियो में इससे पहले जो है वो डाल चुका हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ कॉमन सेंस का सोल्यूशन बताता हूँ। तो यहाँ पर तमाम कंपनीज़ के मोबाइल फ़ोन दिए गए हैं। यहाँ पर आपने ओप्पो में के अंदर जाएं, फिर आप ओप्पो के अंदर अपना मॉडल, वो मॉडल था S1 के अंदर जाएं, फिर आप हार्डवेयर सोल्यूशन के अंदर जाएं। तो यहाँ पर माइक स्पीकर दिया हुआ है। तो माइक स्पीकर के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये माइक और स्पीकर का सोल्यूशन आ गया है। अब हमने स्पीकर का जो है देखना है, ये उसका जो है मेन बोर्ड है। और अगर आप यहाँ पर देखिए सब बोर्ड की ऑप्शन भी होगी, सब बोर्ड की, तो ये है सब बोर्ड। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो सब बोर्ड आपको जो है दिखा देगा। तो इसमें ये है कि ये पॉइंट है स्पीकर का, ठीक है। ये अगर आप देखें तो एक के अंदर वैल्यू थी, एक के अंदर वैल्यू नहीं थी। अब देखते हैं कि ये कहाँ पर जाते हैं। ये देखिए ये पॉइंट सीधा यहाँ से होता हुआ यहाँ पर कनेक्ट है, ठीक है ना जी। आप कलर देख लें, ये एक जो है वो येलो टाइप है और दूसरा जो है लाइट ग्रीन है। तो वही दो कलर यहाँ पर आ रहे हैं। अब यहाँ पर ये है कि ये जिसके ऊपर कनेक्टर है ना, इसका पहला पॉइंट छोड़कर अगले दोनों पॉइंट स्पीकर के हैं। उसके बाद अगले दोनों जो हैं वो आपस में स्पीकर के हैं, आपस में मिले हुए हैं। यानी कि दोनों ही पॉइंट स्पीकर के हैं। दो इसलिए हैं कि बाज़ का एक में जो है वो ओवर ज़्यादा एम्पेयर की वजह से जल जाता है, इसलिए उन्होंने दो पॉइंट रखे हुए हैं। ये तो हो गया जनाब, और हमें पता चल गया कि यहाँ पर कनेक्शन जाते हैं। उसके बाद फिर इस बोर्ड से गुजरते हुए कनेक्शन मेन बोर्ड में जाते हैं। मेन बोर्ड में भी अगर आप देखें तो वही उन्होंने कलर यूज़ किए हैं। स्पीकर आउट जो है पॉजिटिव और स्पीकर आउट जो है माइनस, पॉजिटिव और माइनस, ठीक है, P और M। अब यही कलर हमने यहाँ पर इस जैक के अंदर ढूंढना है। तो ये देखो यार, ये वाला छोड़कर पहला पॉइंट अगले दो और फिर अगले दो, ये यहाँ से सीधे ये इस रजिस्टर के थ्रू ये इस IC के, ये आईडियो IC के इन पॉइंट्स के ऊपर जाते हैं। क्योंकि अब मैं स्कीमेटिक डायग्राम पर हूँ तो इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं आपको सारी बात ही बता दूँ। तो सबसे पहले हमने जो स्पीकर चेक करना है, स्पीकर चेक करने के बाद यहाँ से
सब बोर्ड से यहाँ तक, फिर वहाँ यहाँ से यहाँ तक, और इस कंपोनेंट्स के थ्रू गुजरते हुए इस आईसी तक के रास्ते हमने सेकंड पर चेक करने हैं। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि अब आईसी से भी कनेक्शन जो है वो सीपीयू तक और पावर आईसी तक होते हैं। तो सब उसके बाद वीपीएच चेक करें, ये देखें वीपीएच पावर। तो वीपीएच पावर इसकी जो है वो इसको मिल रही है, कहाँ से मिल रही है, इस आईसी से मिल रही है, BQ25890H। अगर आप इस टर्म को डालो ना तो आपको बताएंगे ये चार्जिंग आईसी है। यहाँ से इसको वीपीएच मिलती है, ये देखना कि क्या वीपीएच इसको आ रही है। इस कैपेसिटर पर भी आप चेक कर सकते हैं इसको। और उसके बाद अगर आप देखें तो ये 2 वायर्स ये हैं और एक ये है, ये भी, ये अगर आप देखें तो सीपीयू से होगी। और ये जो वायर है ये आवाज़ की स्लो और तेज़ करने के लिए यूज़ होता है कैपेसिटर के थ्रू। और ये जो है इसका इर्द गिर्द काफ़ी ज़्यादा कॉइल्स नज़र आ रही हैं ना, तो ये पावर आईसी होगा। ठीक है, इन कॉइल्स के थ्रू मुझे पता चला है। तो दोस्तों जैसे अगर आप देखें तो ये मखसूस 3-4 कनेक्शन है कि बहुत ज़्यादा कनेक्शन इसके अंदर नहीं है। ये आपने चेक करने हैं, ये वाले वीपीएच और बाकी ये जो हैं डेटे के जो सिग्नल्स, डेटे के जो कनेक्शंस हैं ये। तो अगर फिर ये सारे ओके हैं तो फिर एंड पर जो है हमें आईसी की तरफ जो है आईसी रिप्लेसमेंट की तरफ जाना होगा। बट आईसी रिप्लेसमेंट जो है वो ये नहीं कि कॉमन है, बहुत कॉमन जो है मैं कहता हूँ कि 95% तो यहाँ से इस आईसी से लेकर सब बोर्ड के ये जो कनेक्शंस हैं इन तक ही रास्ता कहीं ना कहीं से टूटा हुआ हमें मिल जाता है। अक्सर यही फॉल्ट होता है और बहुत कम होते हैं। तो अब ये जहन में आप रखिएगा इस चीज़ को कि यहाँ से जो कनेक्शन है येलो वाला वो यहाँ पर गया हुआ है और दूसरा ये जो ग्रीन कनेक्शन है ये यहाँ पर है। ठीक है, जैसा अगर आप देखें तो ये शील्ड है, इसके नीचे गए हुए हैं। तो शील्ड को हमें उखेड़ने की ज़रूरत नहीं है, पहले हम यहीं पर ही चेक कर लेंगे कि क्या कनेक्शन पहुँचे हुए हैं। तो बजाय इसके कि मैं पहले यहाँ से देखूँ क्या यहाँ है, फिर वो जो स्ट्रिप है उसको मैं पार करके देखूँ कि वो स्ट्रिप के अंदर नहीं है, तो मैं स्ट्रिप को लगाऊंगा सीधा ही मैं जो है इस पॉइंट से इस पॉइंट तक डायरेक्ट देख लूँगा ताकि वक्त ज़ाय हो ही ना। अगर कोई कनेक्शन मिस हुआ तो फिर जंपर करेंगे। तो आइए हम चलते हैं अब दोबारा। अब हम मोबाइल फ़ोन के ऊपर वाले सेक्शन को भी खोल लेते हैं। तो दोस्तों जैसे अगर आप देखें तो हमने ये स्ट्रिप जो है इसको रिमूव कर लिया है। तो ये पॉइंट है, हमने स्कीमेटिक के अंदर देखा था ना, पहला छोड़कर अगले 2 और फिर अगले 2 ये आपस में मिले हुए हैं। तो हम ज़रा इसके पास जाकर यहाँ पर कनेक्शन देखते हैं कि क्या पीछे आईसी की तरफ से कनेक्शन आए हुए हैं या आईसी की तरफ से आए ही नहीं हुए। तो नीचे में तो हमें पता था कि वो कनेक्शन नहीं है। अब यहाँ पर जो है हमें कंफर्मेशन थोड़ी सी करनी पड़ेगी। वही तरीकाकार है, मल्टीमीटर को आपने डायोड मोड में ले आना है और अपने पास रख लेना है। और अब एक प्रोब का जो पॉजिटिव चीज़ पॉजिटिव है इसको आपने यहाँ पर ग्राउंड कर देना है। ये देखिए ये मैंने ग्राउंड कर दी है। और अब हम बाकी इन पॉइंट्स के ऊपर कनेक्शन देखते हैं। पहला पॉइंट हमने छोड़ देना, उसके बाद वाला देखना है, लगाइए। तो ये देखिए रीडिंग आ गई ना, इसका मतलब ही ठीक है। उसके बाद 2 ये छोड़कर तीसरे को फिर लगाइए तो यहाँ पर भी रीडिंग आ गई है। यानी कि यहाँ से यहाँ तक तो रीडिंग बिल्कुल ठीक आ रही है। इसका मतलब है कि ये जैक जो है इससे आगे जो रास्ता है इस स्ट्रिप में से गुज़रता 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 यहाँ से फिर इस पीसीबी से फिर यहाँ तक पहुँचता। अब जहाँ पर भी गड़बड़, हमें इतना लंबा रास्ता जो है उसको खोजने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट हम जो है इसको चेक ही कर लेते हैं। अब ये जो स्ट्रिप है ना, इसका मैं घुमाता हूँ, वापस मैं यहाँ पर ले आता हूँ। इसको प्रेस नहीं करना, प्रेस करने से ये ज़ाय हो जाएगी उसी वक्त। तो अब मैं जो है इसके पास ले आया हूँ। अब यहाँ पर फिर हम चेक करते हैं। तो अब आपने इसको समझना है कि ये किस तरह से एक्चुअली काम करती है। पहला पॉइंट तो नहीं, उसके बाद अगले ये वाले 2 पॉइंट ये देखिए आपस में मिले हुए, ये मरोड़ी सी बनी हुई है ना, ये मरोड़ी सी बनी हुई है। तो ये जो हैं ये आपस में कनेक्टेड हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं कि इसका क्या कनेक्शन इसका ऊपर भी है या नहीं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक प्रोब मैंने यहाँ पर लगा दी, यहाँ पर बीप आ रही है, इस तरफ आओ, नहीं आ रही बीप, इस तरफ आ रही है। मतलब ये जो है ये कनेक्टेड है, ये इस तक कनेक्टेड। अब प्रॉब्लम इस पॉइंट का था। अब यहाँ पर इससे आगे रखना है हमने यहाँ पर। अब हमने अगले पॉइंट को लगाना है। तो ये देखिए किसी तरह की बीप जो है वो सुनाई नहीं दी। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक का कनेक्शन टूटा हुआ है।
यहाँ से लेकर यहाँ तक का कनेक्शन टूटा हुआ है। जब हम यहाँ पर लगाते हैं तो देखिए बीप बजता है, जब हम यहाँ पर लगाते हैं तो कोई बीप नहीं आता। तो अब हमने यहाँ से जंपर उठाना है और यहाँ पर लगाना है, या बोर्ड के ऊपर भी लगा लें तो एक ही बात है। ठीक है जी, आइए अब हम अपना ये प्रोसेस शुरू करते हैं। तो जंपर लगाने के लिए मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको जो है रब कर लेता हूँ, ज़्यादा रब करने की ज़रूरत नहीं है। रब हो गया। अब यहाँ पर हमने थोड़ा सा सोल्डर लगाना है। अब आपने जंपर वायर लेनी है और इसमें से एक बड़ा सा पीस आपने जो है काट लेना, थोड़ा सा लंबा आपने काटना है, छोटा नहीं काटना। सोल्डर वायर को आपने अपने पास रखना है और इन 2 उंगलियों के अंदर आपने अपने सोल्डर वायर को फंसाकर इसके साथ ही मिक्स कर लेना है। ठीक है, अब दोनों हो गया। अब आपने टेम्परेचर रखना है 450 डिग्री सेंटीग्रेड और थोड़ा सा आगे आपने जाकर इस वायर के ऊपर आपने इसको यूँ रख देना है और ऊपर को कर देना है। ऊपर को आपने करेंगे तो इसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा सोल्डर भी लग जाएगा और ये टिन्नड हो जाएगी। उसके बाद आपने इसको आगे से थोड़ा सा काट लेना है। ये देखिए कट गई। अब ये कनेक्ट करनी बहुत इजी हो जाएगी उस जगह के ऊपर। इस पॉइंट के ऊपर रखिए, 330 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखिए, जस्ट टच कीजिए तो वो वायर वहाँ पर पक्की लग जाएगी। वो थोड़ा सा यूवी मास्क लगा लेना है। अब आपने इस वायर के ऊपर थोड़ा सा यूवी मास्क लगा लेना है और उसके ऊपर यूवी लैंप्स को से इसको पक्का कर लेना है। इसके बारे में बड़ी डिटेल से पहले बता चुका हूँ कि यूवी मास्क कैसे लगाते हैं। ये लीजिए, अब इस वायर को आपने इस वायर के साथ साथ घुमाते हुए अलहदा नहीं इसको लेकर जाना। यहाँ पर भी आपने टेप लगा देनी है, एक पीस सेंटर में भी लगा देना है और आगे भी लगा देना है। ये टेप इसलिए हम लगा रहे हैं कि ये वायर इसके ऊपर ही रहे, आगे पीछे ना हो। ये लीजिए, अब ये वायर जो है यहाँ से घूमती हुई सीधी इस पॉइंट के साथ कनेक्ट होगी। ये देखें। तो दोस्तों, मज़ीद दोस्तों, ये था मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के बारे में मालूमाती वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपकी मालूमात में इजाफ़ा हुआ होगा। बहुत शुक्रिया माजिद गिराया यूट्यूब चैनल देखने का। अल्लाह हाफिज़।